हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल अनवर हेल्थ एडवाइस पर। आज मैं आपको एक ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में बताने जा रहा हूं। अगर किसी को बहुत ही ज़्यादा पुरानी खांसी हो या फिर आपकी खांसी नहीं जाती हो, जैसे सूखी खांसी होना है, बलगम वाली खांसी, जिसको कई बार बोल देते हैं कुत्ता खांसी, अगर ये आपको खांसी है तो इससे आपको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। आपको क्या करना है, आपको या फिर काली मिर्च या फिर आपको लेनी है भूरी मिर्च। सिर्फ आपके इसके 2 दाने लेने हैं, 2 दाने से आपको इससे ज़्यादा नहीं लेना है। इसको अच्छे से आपको तावे पर भून लेना है। भूनने के बाद इसको अच्छे से पीस लेना है। पीसने के बाद आपको सिर्फ 1 चम्मच शहद लेना है, अच्छे वाला, जिसमें मिलावट वाला नहीं होना चाहिए। और इन दोनों को मिक्स कर आपको गर्म पानी के साथ रात को सोते टाइम ले लेना है। और लगातार लेने से आपकी जो खांसी है ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी, यानी गायब हो जाएगी। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। खुश रहे, तंदुरुस्त रहे। धन्यवाद।